Okay. So till now we have studied about what is light in this chapter. The second thing was what are luminous objects. The third part was what is an image. The fourth part was the image formed by a plane mirror. The fifth part was the spherical mirror, जिसमें वो कितने तरह के होते हैं. So we came to know that there are two types, concave mirror and convex mirror. And now it's the now we have to move further about the image formation from these mirrors. But उसके पहले थोड़ा सा revision का एक session रखेंगे. Let us go to the NCERT. What it has. ठीक है. So I need a volunteer to read this for me. Sir, may I read We see a variety of objects in the world around us. However, we are unable to see anything in a dark room. On lighting up the room, things become visible. What makes things visible? During the day, the sunlight helps us to see objects. An object reflects light that falls on it. This reflected light, when received by our eyes, enables us to see things. We are able to see through a transparent medium as light is transmitted through it. There are a number of common wonderful phenomena associated with light, such as image formation by mirrors, the twinkling of stars, the beautiful colors of a rainbow, bending of light by a medium, and so on. रुक जाओ. सो वट एवर इज बींग एक्सप्लेन इन दिस पैराग्राफ इज नॉट इज नथिंग न्यू. सीधा सा ये बता रहे हैं कि वॉट मेक्स थिंग्स विजिबल. सो एज आई टोल्ड यू ऑल अर्लियर की व्हेन लाइट इज ए फॉल ऑन एन ऑब्जेक्ट एंड आर बाउंस बैक टू आर आईज देन आर आईज फॉर्म दैट इमेज इन द रेटिना एंड बिहाइंड द रेटिना इज द ऑप्टिक नर्व एंड दैट ऑप्टिक नर्व ट्रांसमिट्स द सिग्नल टू द ब्रेन एंड वी दैट इज हाउ वी आर एबल टू सी थिंग्स. तो इन्होंने बताया वही ऑल्सो कहने का सेम थिंग. एंड दे हैव ऑल्सो मेंशन अ फ्यू ऑफ द कॉमन वंडरफुल फिनोमेना सच एज द इमेज फॉर्मेशन बाय मिरर्स. अगर आपने ये ऑब्जर्व करा हो सो इफ यू एवर गेट अ चांस टू होल्ड अ बेबी एंड यू टेक इट इन फ्रंट ऑफ अ मिरर सो द बेबी फील्स अमेज्ड कि ये क्या देख रहा है. हम लोग जब उसे बताते हैं इन अ प्लेफुल वे कि दिस इज यू दिस इज मी तो वो इमेज फॉर्मेशन कैसे होता है. सम वर्ड सीम्स मैजिकल बट हम इसमें जानेंगे कि कैसे इमेज फॉर्म होती है. देन कम्स द ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स. स्टार्स का ट्विंकलिंग मतलब कि लाइट वी सी द सन एज अ कॉन्स्टेंट बर्निंग सोर्स ऑफ लाइट. तो स्टार्स के साथ ऐसा नहीं होता. वो हमें कुछ जलते बुझते से नजर आते हैं. तो ऐसा क्यों होता है एक ये बात हो गई. और फिर रेनबो कैसे बनता है. वाई ऑल ऑफ अ सडन दिस व्हाइट लाइट स्टार्स अपीयरिंग इन सेवन कलर्स ये कैसे होता है. और कैसे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जब लाइट रेज जाती है तो वो बेंड हो ऐसा क्यों होता है. व्हाई डज लाइट बिहेव इन सच अ मैनर एंड सम अदर प्रॉपर्टीज. तो दिस इज व्हाट द इंट्रोडक्शन पार्ट इज टेलिंग अस. अ स्टडी ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट हेल्प्स अस टू एक्सप्लोर देम. बाय ऑब्जर्विंग द कॉमन ऑप्टिकल फिनोमेना अराउंड अस वी मे कंक्लूड दैट लाइट सीम्स टू ट्रैवल इन स्ट्रेट लाइंस. द फैक्ट दैट अ स्मॉल सोर्स ऑफ लाइट कास्ट अ शार्प शैडो ऑफ एन ओपेक ऑब्जेक्ट points to the straight line part of light, usually indicated as a ray of light. Sir, more to know. The yellow part. More to know. If an opaque object on the path of light becomes very small, light has a tendency to bend around it and not walk in a straight line. An effect known as the diffraction of light. Then the straight line treatment of optics using ray falls, fades. To explain the phenomena such as diffraction, light is thought of as a wave, the details of which you will study in higher classes. Again, at the beginning of the 20th century, it became known that the wave theory of light often becomes inadequate for treatment of the interaction of light with matter, and light often behaves somewhat like a stream of particles. Thank you.
about the true nature of light continued for some years till a modern quantum theory of light emerged in which light is neither a wave nor a particle. The new theory reconciles the particle properties of light with the wave nature. In this chapter, we shall study. ठीक है, so यहाँ तक जो हमने देखा कि they are somewhat telling us कि light transparent medium है तो उसके थ्रू चली जाएगी, but if it's an opaque medium मतलब कि उससे टकरा के वापस आएगी तो वो opaque object हमें दिखेगा, but they observed a certain strange behavior of the light there. If the opaque object is very small, then light doesn't get reflected, but what it does is it simply bends its path from the boundary of that very small opaque particle. So, ऐसा क्यों होता है? इसका explanation it took time for them to decipher कि exactly ऐसा क्यों हो रहा है. तो इन्होंने कहा कि नहीं, अभी तक we were treating light as simply a wave, but waves should not have displayed such a behavior. तो एक conclusion ये निकला कुछ समय के research के बाद कि then this thing can only happen in case of a particle. This means light also has a particle nature. तो इसके लिए I tell you all, एक चीज गूगल करिएगा, इफ यू गेट अ वीडियो अबाउट इट, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, वाई ओ यू एन जी, यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट. इसके बारे में आप लोग एक बार अगर देखेंगे तो उसमें ये क्लियरली बताया जाएगा कि लाइट का ये जो नेचर है बेंडिंग वाला, ये क्यों होता है, इस फिनोमिना को क्या कहते हैं. और फिर आगे जैसा कि मैंने बताया था, डी ब्रोगली, अ साइंटिस्ट नेम डी ब्रोगली वॉज द वन हु प्रूफ टू द हेल्प ऑफ मैथमेटिकल मैथमेटिकल इक्वेशन की हाँ डुअल नेचर है लाइट. ठीक है, सो नाउ इट्स टाइम फॉर रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट. रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, अ हाईली पॉलिश्ड सरफेस सच एज अ मिरर रिफ्लेक्ट्स मोस्ट ऑफ द लाइट फॉलिंग ऑन इट. यू आर ऑलरेडी फेमिलियर विद द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट. लेट अस रिकॉल दीज लॉज. द एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, एंड द सेकेंड वन इज द इंसिडेंट रे द नॉर्मल टू द मिरर एट द पॉइंट ऑफ इंसिडेंस एंड द रिफ्लेक्टेड रे ऑन लाइट इन द सेम प्लेन. Scroll it up, the wheel, mouse wheel. These laws of reflection are applicable to all types of reflecting surfaces, including spherical surfaces. You are familiar with the formation of image by a plane mirror. What are the properties of the image? Image formed by a plane mirror is always virtual and erect. The size of the image is equal to that of the object. The image formed is as far behind the mirror as the object is in front of it. Further, the image is laterally inverted. ठीक है, सो हियर व्हाट दे टोल्ड अस वाज समथिंग रिलेटेड टू द रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट. तो रिफ्लेक्शन हम लोगों ने जान लिया क्या है कि व्हेन लाइट फॉल्स ऑन अ सरफेस एंड बाउंसेस बैक, तो इस फेनोमेना को रिफ्लेक्शन कहते हैं. नाउ व्हाट इज अ मिरर? अ मिरर इज समथिंग दैट रिफ्लेक्ट्स ऑलमोस्ट ऑल द लाइट दैट इज फॉलिंग ऑन इट. ठीक है, अब इसको ऐसे समझो कि इफ एन ऑब्जेक्ट अपियर्स ऑरेंज टू अस, वी ऑल नो व्हाइट लाइट इज मेड अप ऑफ सेवन कलर्स. ठीक है, सो इफ एन ऑब्जेक्ट अपियर्स ऑरेंज टू अस, इसका मतलब है कि दैट ऑब्जेक्ट इज रिफ्लेक्टिंग द ऑरेंज पार्ट ऑफ लाइट एंड अब्सॉर्बिंग द रेस्ट ऑफ, दैट इज व्हाई दैट ऑब्जेक्ट अपियर्स ऑरेंज टू अस. इसी तरह मिरर क्या है? मिरर रिफ्लेक्ट ऑल द लाइट दैट फॉल्स ऑन. ठीक है, तो अब इससे जो इमेजेस फॉर्म होती है फ्रॉम द प्लेन मिरर, उनकी कुछ क्वालिटीज होती है कि वो उतनी ही पीछे आपको शीशे में बनती हुई दिखाई देगी जितनी दूरी पे आप उस शीशे से खड़े होंगे. ठीक है, एंड द इमेज इज लैटरली इन्वर्टेड, मतलब इसका ये हुआ कि सपोज इफ आई एम स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ यू एंड यू पीपल आर अ मिरर, तो मेरा राइट एक्चुअल में आपके लेफ्ट पे आपको दिखाई पड़े. सो दिस इज व्हाट दिस लैटरली इन्वर्टेड थिंग मींस. ठीक है, ये इतनी बातें इन्होंने कही. अब ये तो प्लेन मिरर की इमेजेस की कुछ प्रॉपर्टी है और लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पे बेस्ड है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस
अगर लाइट सीधी जा रही है तो वो पूरी पूरी रिफ्लेक्ट हो जाएगी फॉलोइंग द सेम पाथ दैट इट यूज टू कम. बट अगर इफ इट्स फॉलिंग एट एन एंगल, तो जिस एंगल पे वो फॉल करेगी रिफ्लेक्टिंग सर्फेस पे, जिस पॉइंट पे वो टच कर रही है रिफ्लेक्टिंग सर्फेस को, वहां से अगर हम एक नॉर्मल बनाए और उस लाइट इंसिडेंट लाइट रे का हम एंगल देखेंगे, तो वो एंगल ऑफ इंसिडेंस किसके बराबर होगा? एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. इसका क्या मतलब हुआ कि उसी एंगल पे जिसपे वो इंसिडेंट थी उसी एंगल पे वो रिफ्लेक्ट हो. ठीक है, तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हमेशा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर होता है. एंड ये जो भी घटना हो रही होगी ये सब एक प्लेन पे होगी. वी लिव इन अ थ्री डायमेंशनल वर्ल्ड, तो जैसा हमने बताया था कि अगर कोऑर्डिनेट एक्सिस एक्स वाई और जेड होती तो इसी तरह तीन प्लेन भी होते जो कि एक्स वाई वाई जेड और एक्स जेड एक्सिस के इंटरेक्शन से बनते. तो वो जो भी घटना हो रही हो वेर एवर दिस रिफ्लेक्शन फिनोमेना मस्ट बी अकरिंग, वो एक ही प्लेन पे सारा होगा. ये लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन कहते हैं. लेट अस मूव फर्दर. अब फर्दर पार्ट में क्या है कि ये बताएंगे कि कर्व सरफेस पे अगर लाइट रिफ्लेक्ट होगी, प्लेन मिरर का तो हमने बिहेवियर पढ़ लिया, अगर कर्व सरफेस पे हो रही है तो कैसा बिहेव करेगी ये अब हम देखेंगे. ठीक है, तो नाउ वी केम अक्रॉस द प्लेन मिरर. अब स्फेरिकल मिरर के इन्होंने क्या कहा कि जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस अगर कर्व्ड है इधर इनवर्ड्स और आउटवर्ड्स, तो उस केस में हम उस रिफ्लेक्टिंग सरफेस को या उस कर्व्ड मिरर को हम क्या कहेंगे? स्फेरिकल मिरर. व्हाई द वर्ड स्फेरिकल? बिकॉज दैट कर्व्ड मिरर मस्ट हैव बीन अ पार्ट ऑफ अ होल स्फीयर, उसका एक कटा हुआ हिस्सा ही हम शीशा उससे बनाते हैं. ठीक है, सो दैट स्फीयर दैट इमेजिनरी स्फीयर जिसका वो मिरर पार्ट रहा होगा, इसीलिए हम ये मिरर्स को क्या कहते हैं? स्फेरिकल मिरर कहते हैं. नाउ देयर एनी ऑफ टू टाइप्स, कॉनकेव मिरर एंड कॉन्वेक्स मिरर. व्हेन द रिफ्लेक्टिंग सरफेस इज हॉलो टुवर्ड्स द इनवर्ड्स, मतलब जो ये अंदर की रिफ्लेक्टिंग सरफेस है ये अंदर की तरफ बेंड है लाइक द फेस ऑफ अ केव, तो ये कॉनकेव मिरर. एंड इफ द रिफ्लेक्टिंग सर्फेस इज बल्जिंग आउटवर्ड्स लाइक दिस एंड लाइट इज आर फॉलिंग ओवर हियर, देन वी कॉल दिस अ कॉन्वेक्स मिरर. तो इसीलिए हम इन्हें क्या कहेंगे? स्फेरिकल मिरर्स कहेंगे. ठीक है, स्फेरिकल मिरर. द रिफ्लेक्टिंग सर्फेस ऑफ अ स्फेरिकल मिरर मे बी कर्व्ड इनवर्ड्स और आउटवर्ड्स. अ स्फेरिकल मिरर हूज रिफ्लेक्टिंग सर्फेस इज कर्व्ड इनवर्ड्स दैट इज फेसेस टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द स्फीयर इज कॉल्ड अ कॉन्वेक्स मिरर. A spherical mirror whose reflecting surface is curved outwards is called a convex mirror. The schematic representation of these mirrors is shown in figure 10.1. You may note in these diagrams that the back of the mirror is shaded. You may now understand that the surface of the spoon curved inwards can be approximated to a concave mirror and the surface of the spoon bulged outwards can be approximated to a convex mirror. Spherical mirrors, we need to recognize and understand the meaning of a few terms. These terms are commonly used in discussions about spherical mirrors. The center of the reflecting surface of a spherical mirror is a point called the pole. It lies on the surface of the mirror. The pole is usually represented by the letter P. Reflecting surface of a spherical mirror forms a part of a sphere. This sphere has a center. This point is called the center of curvature of the spherical mirror. It is represented by the letter C. Please note that the center of curvature is not a part of the mirror. It lies outside its reflecting surface. The center of curvature of a concave mirror lies in front of it. However, it lies behind the mirror in case of a convex mirror. You may note this in figure 10.2, A and B. The radius of the sphere of which the reflecting surface of a spherical mirror forms a part is called the radius of curvature of the mirror. It is represented by the letter R. You may note that the distance BC is equal to the radius of curvature. Imagine a straight line passing through the
of a spherical mirror. This line is called the principal axis. Remember that principal axis is normal to the mirror at its pole. Let us understand an important term related to mirrors through an activity. Okay, so again, nothing new that I had explained in the last class. Agar suppose we have these two in front of us, right? अगर ये एक कंप्लीट स्फीयर का पार्ट होता तो उस स्फीयर का एक सेंटर होता तो उसी इमेजिनरी सेंटर को ही हम क्या कहते हैं, वी कॉल इट द सेंटर ऑफ कर्वेचर. नाउ इफ दिस इज द मिरर देन इसका जो सेंटर पॉइंट होगा वी कॉल इट द पोल. ठीक है, अब सेंटर ऑफ कर्वेचर से पोल की जितनी डिस्टेंस होगी दैट वुड बी नोन एज द रेडियस ऑफ कर्वेचर. ठीक है, एंड द लाइन पासिंग थ्रू द पोल एंड द सेंटर ऑफ कर्वेचर जो कि इमेजिनरी है वो क्या कहलाएगी, दैट वुड बी कॉल्ड प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, have I missing anything? ठीक है, ये इतनी चीजें मिरर्स के बारे में आपको जानना जरूरी है. When we get into the image formation part, तो उसमें अगर ये terms clear नहीं रहेंगे तो problems आएंगे, इसीलिए revision के लिए. ठीक है, scroll it down. Now this part will continue in the next class.